यहाँ से जब चलेंगे तो 20 और 15 35 बन जाएगा। अब जब 30 और 170 200 और 35 और 35 70 दो बन गए। तो इसमें से हम कौन बना जोन सा बड़ा है, तो ये 270 आ गया। नहीं 200 आ गया। 200 आएगा ना। हाँ गलत हो गया। क्यों? इस 6 पॉइंट पे भी दो जगह से इनपुट आ रही है, एक ये 35 की आ रही है, एक ये 200 वाली आ रही है। तो यहाँ पर हम 200 वाली है। अब यहाँ से 200 जमा 35 235। अब जो इसका अर्लिएस्ट